हेलो दोस्तों, सो आज हम लोग ट्रेवल कर रहे हैं न्यू दिल्ली से गुवाहाटी इन एयर इंडिया एक्सप्रेस। तो बिल्कुल शेड्यूल टाइम से हम पहुंच जाते हैं अपना एयरपोर्ट। एंड जैसे ही एयरपोर्ट के अंदर हम जाते हैं ना, हमें दिखता है कि एक लड़की परफॉर्म कर रही है। सो बोर्डिंग पास कलेक्ट करने के बाद हम बोर्ड करते हैं अपने एयरक्राफ्ट को। अब एडो बीच पहुंचे तो मालूम पड़ा कि हम लोग ट्रेवल करेंगे बोइंग 737 मैक्स में। एंड भाई मैं बहुत ज्यादा शॉक हो गया था, क्योंकि ये मेरे लिए पहली एक्सपीरियंस थी बोइंग 737 मैक्स में। एयरक्राफ्ट बहुत ही ज्यादा स्पेशियस है भाई, हर चीज की सुविधाएं हैं इसमें। अब ये बटन का क्या काम था ये तो मुझे समझ में आया नहीं, बट लेग स्पेस काफी बढ़िया था। इसमें एक रिक्लाइनर बटन भी था जो सीट को आगे पीछे करने में यूज होता है। इसमें यूएसबी चार्जिंग सॉकेट भी थी। सीट पे बैठते ही हमें पानी बोतल दिया गया। एंड टेक ऑफ के तुरंत बाद हमें अपना डिनर सर्व किया गया, जो बहुत ही ज्यादा टेस्टी था भाई। स्पेशल थैंक्स टू आईआरसीटीसी फॉर अरेंजिंग दिस फ्लाइट फॉर मी। एकदम शेड्यूल टाइम से हम पहुंच गए अपना शहर गुवाहाटी। अब एयरक्राफ्ट से निकलने के बाद हम अपना बैग उठाते हैं एंड निकल पड़ते हैं अपने घर के लिए।